शुगर के मरीज के परहेज क्या है? शुगर का मरीज बाजारी खाना, कोल्ड ड्रिंक, एनर्जी ड्रिंक, चावल, अल्कोहल, सिगरेट और शक्कर का इस्तेमाल हरगिज ना करें। एक दिन में कम से कम 5 लीटर पानी जरूर पिएं। रात को जल्दी सोने की आदत डालें। सलाद का इस्तेमाल ज्यादा करें। शुगर का मरीज सुबह 2 गिलास पानी में आधा नींबू डालकर पीने की आदत बनाएं। शुगर का मरीज सुबह और शाम को 45 मिनट तक वॉक जरूर करें। जब भी आप खाना खाएं तो उसके 15 मिनट बाद 5 मिनट चहलकदमी जरूर करें और ये सबसे ज्यादा जरूरी है। और खाना खाने के बाद सोने की कोशिश हरगिज ना करें।